थी यहाँ पे, खराब रनिंग। ये देखो बल्लेबाज का रौद्र रूप, उसे मालूम है कि गेंद का क्या हश्र करना है। इस शॉट को पड़ा भी है और चढ़ा भी है, बढ़िया स्ट्रोक। बहुत ही उम्दा शॉट, 6 रन के लिए दर्शनीय शॉट। बहुत अच्छी लय में नजर आ रहे हैं। गेंदबाज को लाया गया है।